डोंगरगढ़ जाबो का? डोंगरगढ़ आज दो ठो मोबाइल लाने हैं, बुक हो गए थे अभी, एक ठो बुक हो गई। जाबे जाबो वो था हवा की कहाँ जाएंगे? नहीं जाएंगे। काबर मिलवे था काम पे आता। तो बुलाना तो जाबो का। नंबर बोला कहाँ रे, कहाँ है? चलो चल दे वो। काम करे चलते हैं। गाड़ी अच्छा जाती है। हाँ बता, तो 1-2 बजे आ जाइए, 4 बजे तो वहीं आराम से जाको। चल उधर फोन देख लेते, देखो कहीं देख। पिक्सल कितना मिनट का? 14,000 आदि के 12 आदि के कितना हुआ तो बताओ। 9,000 पिक्सल के रेट तो कम होगा, 700 है।